So good. Neck is the best. तो क्या पेन है आपको अभी? मेरे को बहुत ज़्यादा हैंड पेन है, बहुत ज़्यादा, और वो अब पूरा ये शोल्डर से लेके अब हाथ तक जा रहा है, तो अब ये पूरा सॉकेट ही दुखने लगा एक किस्म से। एक यहाँ पर है और एक नी में है। अच्छा, लेग्स नहीं में, और कहीं हो रहा है? नहीं, और बैक में भी पेन है एक्चुअली, मेरे को बहुत ज़्यादा बॉडी एक है। अच्छा, मतलब कंप्लीट बॉडी में ही पेन है? कंप्लीट बॉडी पेन। अच्छा, यहाँ पेन है आपको? यहाँ पे? नहीं, नीचे, यहाँ पे? थोड़ा और नीचे। हाँ, यहाँ पे? यहाँ और ये पॉइंट। ये पार्ट, ओके। यहाँ पे नीचे? यहाँ पे? नहीं, नहीं, राइट, यहाँ तक, ओके। ब्रीथ इन, ब्रीथ आउट। ब्रीथ इन, ब्रीथ आउट। रिलैक्स एकदम। नहीं गिरने वाली। नहीं रो रहे, मैं हूँ। Good? Yeah. Good. अब ये साइड भी। Yes, अभी सीधा लेट, नॉर्मल लेटो। Relax. So good. Neck is the best. हल्का हुआ? हाँ। ये हाथ बहुत पेन है। हाथ ना, वो शोल्डर लेके ना, आप शोल्डर में आ जाएगा। नहीं मतलब, हाँ, ये करने पे और पेन। अच्छा, ऐसा हाथ रखो। बहुत लाउड था वो। तो रोज पे होता है, रोज सुबह? एवरी मॉर्निंग। मैं उठती ही ऐसे हूँ ना, हाँ। इतना ही आवाज़, इतना हो के उठती हूँ एवरी मॉर्निंग। इसलिए मेरे को डर लग रहा है कि मेरे में कोई प्रॉब्लम तो नहीं, मेरा इतना फूटता है। नॉर्मल है, सब बहुत लोगों को, मेरा भी फुटता है लोअर बैक। मेरा तो ये एवरी मॉर्निंग यही साइड पे, यही पोजीशन। काश ये रोज कोई करे। रोज आ जाओ। ये वाला सिर्फ उंगलियां? उसको नहीं पसंद है। अरे सबको तो पता ही हो। मम्मी, मम्मी, मम्मा। रिलैक्स। लगता है मेरी बॉडी में फ्लेक्सिबिलिटी नहीं है। इतना तो फ्लेक्सिबल है, और कैसे है? बचपन में जिम्नास्टिक्स क्लास जाती थी मैं, हाँ, तो फिर से चलो पर तो। लगता है सब पैसा वेस्ट हो गया। कोई वेस्ट नहीं अरे हुआ। जब मैं फर्स्ट सेकंड स्टैंडर्ड में थी, फिर से शुरू कर दो, वैसे भी फ्लेक्सिबल है बॉडी कोई। हाँ। नहीं फूटता है तो वो भी गलत है क्या? नहीं फुटता है, मतलब वहाँ पे गैस नहीं जमा हुआ। जैसे बोन्स के बीच में जो कार्टिलेज होता है ना, उसमें नाइट्रोजन गैस के बबल्स फॉर्म होते हैं। वो हुआ तो बबल्स फूटेगा तो आवाज़ आएगी। बबल्स नहीं जमा होगा, नहीं फूटेगा तो नहीं आवाज़ आएगी। अपना काम है नॉर्मल है वो भी। यस, अलाइन करना मेन है। आजा। फिंगर लॉक।
ओके क्लीन मेरे पे होना है ओके पैर वहीं पे ओके पैर वहीं पे यस लीन वापस चलो यस ओह Good. Breathe in. Breathe out. मैं हूँ जिंदा Yes. शी हैज़ पटेलर बर्साइटिस है इनको, जिसका मतलब है कि इन्फ्लेमेशन है जो पटेला हमारा बोन होता है नी के जस्ट आगे. सो हियर देयर इज़ फीमर बोन, नीचे टीबिया और फिब्यूला है, बीच में पटेला जॉइंट होता है, तो वो ग्लाइड कर रहा है नीचे जिसकी वजह से इन्फ्लेमेशन हो रहा है. दैट इज़ नोन एज बर्साइटिस. उसके लिए हम लोग अल्ट्रासाउंड कर रहे हैं विथ थोड़ा सा डाइक्लोफेनाक. How was your treatment today? It was very good. To be honest, I was a little scared because it's Cairo and we are not used to. I'm not used to it. I have done it twice with Tanveer only before, in fact. But I have so much pain, and I think that after the Cairo, my pain just gets relieved because everything in the body starts moving like a well-oiled machine. So feeling much better.